ब्रेड, हरी मिर्च, प्याज, धनिया, आलू। अब इसे देखकर तो बहुत लोग ये सोच रहे होंगे कि लगता है सैंडविच बनने वाला है, लेकिन नहीं दोस्तों, ये सैंडविच नहीं बन रहा है। पर जो भी बना रहा हूं ना, आपको अच्छा जरूर लगेगा। और साथ में मैंने इसमें डाल दिया है अदरक, लहसुन पेस्ट, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, अमचूर पाउडर और थोड़ा सा पानी। सब कुछ डालने के बाद इसे कर लेना है मिक्स, और मिक्स करने के बाद इसे दे देंगे शेप। देखो अब मैं तो इसे टिक्की वाला शेप ही दे दे रहा हूँ, आप कोई और शेप देना चाहते हो तो वो भी दे सकते हैं। देखो फिर पैन में ना मैंने ज्यादा तेल नहीं लिया है, थोड़ा सा ही तेल डालकर इसे दोनों साइड से पका लेंगे और इसे निकाल लेंगे।